इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आपका डेली न्यूज में स्वागत है। सारा से भी ज़्यादा फिट है इनकी फिटनेस ट्रेनर, एक साथ करती आई जिम। जैसे कि आप लोगों को बता दें कि इन लोगों को फिटनेस के कायल को हम बॉलीवुड के यंग अभिनेत्री सारा अली खान के बारे में। सारा अली खान बॉलीवुड की एक अभिनेत्री रही हैं जिन्होंने बहुत ही कम उम्र में अपने खूबसूरत, अपनी फिटनेस और अभिनय के दम पर लोगों को लोकप्रियता हासिल की। लेकिन कुछ अभिनेत्रियां मानी जाती हैं, लेकिन आज हम आपको सहारा के अलावा इनके बारे में बताने जा रहे हैं, जो जैसे कि आप देख सकते हैं कि सारा के इनकी फिटनेस ट्रेनर के साथ जिम करती हैं और दिखाई दे रही हैं। सारा ने इनकी तस्वीर वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई। इनकी तस्वीर में आप साफ देख सकते हैं कि सारा फिटनेस ट्रेनर के साथ ज़्यादा फिट दिखाई दे रही हैं, और अलावा इनकी तस्वीरें में देख सकते हैं खूब मेहनत करती हैं और ज़बरदस्त अलग अलग किस्म की एक्सरसाइज भी करती हुई दिखाई दे रही हैं। अगर हम इस फिटनेस के बारे में बात करें तो सारा की फिटनेस ट्रेनर से भी आगे फीकी पड़ जाती है। अगर मैं वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। नई वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।